सर बिग बैंग को आप मानते हैं? जो बिग बैंग का एक्सप्लोजन हुआ था उसको आप मानते हैं? नहीं, बिग बैंग खुद साइंटिस्ट नहीं मानते, वो एक थ्योरी है। खुद साइंटिस्ट नहीं मानते, खुद कहते हैं वो एक थ्योरी है। वो कोई फैक्ट तो नहीं है, एक थ्योरी है, एक नजरिया। तो सर अच्छा ये एक है कि नहीं, कोई दुनिया में कोई नहीं है जो, सुन ले एक मिनट, कोई नहीं कहता कि बिग बैंग जो है वो हतमन वाक़ हुआ है। ये एक स्पेकुलेशन है, आप समझे स्पेकुलेशन को ना, एक गेस वर्क है, एक एस्टिमेट है, ऐसा हुआ होगा, ठीक है ना। इस हद तक हम मानते हैं, इस हद तक हम मानते हैं कि साइंटिस्ट ये कहते हैं हुआ होगा, हो सकता है नहीं हुआ होगा, हो सकता है कुछ और एक्सप्लेनेशन